थोड़ा काली मिर्च, थोड़ा सा लौंग और एक टुकड़ा दालचीनी का। इनको थोड़ा तवा में भूनो, तवा में भून के फिर इसको कूट लो, बारीक बारीक कूटना, बारीक बारीक कूट के इसको इसमें 1 चम्मच शहद डालना। 1 चम्मच शहद डालने के बाद इसमें थोड़ा अदरक का टुकड़ा कद्दूकस करना और उसका रस डालना और फिर उसको मिक्स करना और सर्दी खांसी में इसका सेवन करना, तक सर्दी खांसी एकदम ठीक हो जाती है।